हेल्थ चैनल से से आपका डॉक्टर जी देखिए हमल का दौरान तीन मरल पर मुश्तमिल होता है जिसमें फर्स्ट ट्राइमेस्टर पहले हफ़्ते से तेरह हफ़्तों का होता है यहाँ आपको बहुत ज़्यादा एहतियात और अच्छी खुराक की ज़रूरत होती है आपके जिसम में हारमोनल चेंजेस आ रही होती हैं तो इसी वजह से आपकी तबीयत में बोझलपन सस्ती थकावट मतली उपकई उल्टी आना पेशाब की ज़्यादा सीने पर जलन कब्ज़ का होना खाने वगैरह की खुशबू से हसासी हो जाती है आपको हार्मोनल चेंजेस की वजह से यहाँ ऐसी खुराक जो कि आम दिनों में नहीं ली जाती जिसे पीका कहते हैं जैसे चाक, मुल्तानी मिट्टी कोयला और खट्टे अचार वगैरह खाने का दिल करता है यह आपकी हार्मोनल चेंजेस प्रोग्रेस्ट्रॉन के लेवल बढ़ने की वजह से होता है इस दौरान में आपका हाजमा किसी कदर देर से आपको खुराक हज़म होती है तो आप खुराक थोड़ी थोड़ी लें अगर उल्टी की वजह से निकल जाए तो परेशान ना हो फिर दोबारा जूस या पानी इस्तेमाल करें और थोड़ी थोड़ी खुराक लें क्योंकि आपको यहाँ ख़ुद को भी अच्छी खुराक की ज़रूरत होती है और आपकी बेबी को भी अच्छी खुराक की ज़रूरत होती है अपने आप को इस दौरान में गम तकलीफ़ परेशानी सदमे से बचाना है और सख्त या मशक्क़त वाले काम इस दौरान में नहीं करने और मिलाप के दरमियान में भी एहतियात करना होती है क्योंकि अक्सर देखने में आया है कि इन्हीं हफ़्तों में हम गिर जाते हैं अगर आपको गम परेशानी तकलीफ़ पर किसी वजह से होती है तो इग्निशिया वन एम आपने इस्तेमाल करनी है इस दौरान में अगर आपको उल्टी के उपकाई आती है तो कैडिमम सल्फ बस्मित या ओफोमारफिन इस्तेमाल की जा सकती है कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज होने की सूरत में ओपीएम और अगर लूज़ मोशन हो रहे हों तो एलो इस्तेमाल करनी है अगर कब्ज़ के साथ कोई बवासीर का भी इशू आ जाए तो माइलिस क्यू पाँच कतरे एक गिलास पानी में डाल लें दिन में थोड़ा थोड़ा उसमें से इस्तेमाल करें पानी और जूस का ज़्यादा इस्तेमाल करना है आपने आपके प्लेसेंटा के अंदर जो लिक्विड बनता है वो आपके बच्चे की अच्छी मोमेंट के लिए ज़रूरी होता है उसकी अच्छी ग्रोथ के लिए ज़रूरी होता है तो आपने पानी ज़्यादा से ज़्यादा इस दौरान में इस्तेमाल करना है आपकी पस्तान की निपिल में सूजन दुखन हो सकती है इस दौरान में जो वक्त के साथ साथ नॉर्मल हो जाती है